Oh.
આપણને તેમની વિદ્વત્તાપૂર્ણ રજૂઆત દ્વારા સેફોલોજી અંગેની પ્રથમ સમજ પાડી. હાર્વર્ડ, કોલંબિયા, ઓક્સફર્ડ, ક્યોટો જેવા વિશ્વના ખ્યાતિપ્રાપ્ત વિશ્વવિદ્યાલયોમાં તેમના પ્રવચનો ગોઠવાયા છે, તેમના લખાણો વિદ્વચનો દ્વારા બિરદાવાયા છે અને નામાંકિત જર્નલોમાં પ્રકાશિત થયા છે. પ્રજા પ્રશ્નો સાથે તેમનો વધુ ગાઢ સંબંધ અન્ના હજારેજીના આંદોલનથી શરૂ થયો, જે અત્યારે સ્વરાજ અભિયાન અને સ્વરાજ ઇન્ડિયા નામની સંસ્થાઓની સ્થાપનાના રૂપમાં પરિણમ્યો છે. ભારતમાં કૃષિકાર અને તેને લગતી બાબતો અંગે સુચારુ શાસકીય નીતિ બને તથા કૃષિકારના હિતો સર્વજન હિત સાથે સંકલિત થાય તેને માટે તેઓ મથી રહ્યા છે, તેમજ તે માટે જરૂરી રાજનૈતિક પ્રભાવ પાડવા કોશિશ કરી રહ્યા છે. પ્રવર્તમાન રાજકીય પરિસ્થિતિ એ વાત આપણને સ્પષ્ટપણે દર્શાવે છે કે પ્રબળ અને રીઢાણ રાજકીય જૂથો હવે શ્રી યોગેન્દ્રજીએ ઉપાડેલા મતદાનનું મહત્વ સમજ્યા છે. તેઓ તે દિશામાં જરૂરી કાર્ય કરે અને માત્ર વચનબાજીથી છટકી ન જાય તે માટે શ્રી યોગેન્દ્રજી કાર્યરત છે અને સમગ્ર ભારતમાં પરિભ્રમણ કરી મથામણ કરે છે. શ્રી યોગેન્દ્રજીએ આ પ્રવચનનો વિષય જાતે નક્કી કર્યો છે, શિક્ષણનું ભારતીયકરણ. વિષય પોતે જ એક પ્રકારની ઉત્કંઠા જગાડી છે. શિક્ષણને સામાન્ય રીતે આપણે વ્યક્તિ અને સમષ્ટિ વચ્ચેના પારસ્પરિક જ્ઞાન સંબંધના એક સતત વિકસતા અને પરિવર્તનશીલ રહેતા સ્વરૂપ તરીકે જાણીએ છીએ, ત્યારે યોગેન્દ્રજીના વિચારને જાણવાની ઉત્સુકતા રોકી શકાતી નથી. હું સંસ્થા વતી, તેના દ્રષ્ટિમંડળ વતી શ્રી યોગેન્દ્રજીનો આવકાર કરતા આનંદ અનુભવું છું. તેમણે આ 19મું સ્મૃતિ વ્યાખ્યાન આપવાનું સ્વીકાર્યું તે બદલ ભારતીય સમુદાય શિક્ષણ સંઘ તેમનો આભારી રહેશે. આજના ઉપક્રમના પ્રમુખ તરીકે સાહિત્યના ઉચ્ચતમ જ્ઞાનપીઠ એવોર્ડથી વિભૂષિત અને ગુજરાતી સાહિત્ય પરિષદના પૂર્વ પ્રમુખ મુરબ્બી શ્રી રઘુવીરભાઈથી વધુ સુયોગ્ય મહાનુભાવ મળી શકત નહીં. બિલકુલ સાહજિકતાથી અને સરળતાથી માત્ર એક ફોન ઉપરની અમારી વિનંતીથી તેમણે આ જવાબદારી સ્વીકારી તે તેમનો અમારા ઉપરનો વડીલ લાગણી ભાવ દર્શાવે છે. મુરબ્બી રઘુવીરભાઈનો પરિચય આ શ્રોતા સમૂહને આપવો એટલે દૃષ્ટતા કરવી. સૌ કોઈ તેમને તેમના કાર્યથી, તેમના લખાણથી, તેમની સિદ્ધિઓથી, તેમણે નિભાવેલી વિવિધ જવાબદારીઓથી સુપેરે પરિચિત છે. આજના કાર્યક્રમમાં તેમનો પ્રમુખ તરીકે રહેવું એટલે માટે ખાસ બને છે કે તેઓ જીવનભર શિક્ષક રહ્યા, ગામ અને ખેડૂતના પ્રશ્નોના સમાધાન માટે પણ જૂજતા રહ્યા, વળી તેઓએ સ્વર્ગસ્થ રામલાલભાઈ સાથે કામ પણ કર્યું. આનંદની વાત એ પણ છે કે મુરબ્બી રઘુવીરભાઈ સ્વર્ગસ્થ રામલાલભાઈના જન્મદિન નિમિત્તે આયોજિત થતી વ્યાખ્યાનમાળામાં તેમનું વ્યાખ્યાન આપી ચૂક્યા છે. હું સંસ્થા વતી મુરબ્બી રઘુવીરભાઈનું સ્વાગત કરતા ધન્યતા અનુભવું છું. આપણો આ કાર્યક્રમ 90 મિનિટ ચાલશે અને રાષ્ટ્રગીતના સમૂહગાનથી પૂર્ણ થશે. હવે હું સંસ્થાના પ્રમુખ શ્રી પરીક્ષિતભાઈ દિગેચાને સ્વાગત પ્રવચન આપવા વિનંતી કરું. આજ કા પ્રસંગ કા પ્રમુખ શ્રી રઘુવીરભાઈ શ્રી યોગેન્દ્રભાઈ આમંત્રિત ગેસ્ટ બેનોભાઈ વગેરે, આજ આપ જાણતે હૈ રામલાલ ભાઈ કે સ્મૃતિ મેં યે 1919માં મેમોરિયલ લેક્ચર હૈ ઓર હમારી સાથ મેં આજ યોગેન્દ્રભાઈ હૈ વો ભી એક બહોત હર્ષ કા વિષય હૈ. યોગેન્દ્રભાઈ ને જો સબ્જેક્ટ સિલેક્ટ કિયા હૈ બહોત અચ્છા હૈ મેરે નિકાલ કે બહોત ઇન ધ પ્રેઝન્ટ ડે ટાઈમ્સ દિસ સ્પેસિફિક સબ્જેક્ટ is very much relevant. America, after education, to what extent it was influenced by Britishers and former all foreigners also, and how gradually dheere-dheere unka Indianisation ho raha hai. Lekin ye Indianisation ki jyada zarurat hai. Aur iske liye hamari, I am very sure, યોગેન્દ્ર ભાઈ જૈસા વક્તા ઓર એસા ઉનકા ઓર્ગેનાઇઝેશન અભી હમારે પાસ હોગા તો હિન્દુસ્તાન કા
ये उद्योग जो ये है एजुकेशन में इंडियनाइजेशन ये बहुत अच्छी तरह से चलेगा, इसमें कोई सवाल नहीं है। क्योंकि योगेंद्र भाई सी आई नेवर मिस, मैं कभी जब वो टीवी पे आते हैं लोगों को मिस नहीं करता, बिकॉज आई नो दैट इज अ वेरी गुड एनालिस्ट, उनका एनालिसिस परफेक्ट है, चाहे वो पॉलिटिकल एनालिसिस हो, चाहे वो सोशल हो, चाहे वो एजुकेशन का सब्जेक्ट हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, तो इसमें योगेंद्र भाई का एनालिसिस बहुत इंटरेस्टिंग होता है। इसीलिए मैं मंदा भाई को धन्यवाद देता हूँ कि आज हमारे साथ योगेंद्र भाई जैसा वक्ता को इस प्रसंग पे हमारे बीच में लाए। सो ये दैट इज वन थिंग, एंड आई एम थिंकिंग योगेंद्र भाई यू कम टू, आप अहमदाबाद में बहुत कमती आते हैं हमारे ख्याल में, बहुत सालों बाद है, लेकिन अहमदाबाद को आपका जैसा ऑर्गेनाइजर की बहुत काफ़ी जरूरत है। हमारी एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छी अहमदाबाद है, हमारे पास विद्यापीठ है, हमारे पास इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है, हमारे पास टेक्निकल इस हमारा वो आर्किटेक्चर कॉलेज बहुत बड़ी है, हमारा प्रत्येक प्रकार में हमारे कॉन्ट्रीब्यूशन अहमदाबाद में बहुत अच्छा है। लेकिन जो आपका जो सब्जेक्ट है इसमें काम ज्यादा करने की जरूरत है। मैं जानता हूँ विद्यापीठ बहुत अच्छा काम करती है, मैं जानता हूँ गांधी आश्रम में भी होता है, फिर भी हमको लगता है आपकी जरूर ये सब्जेक्ट जो आपका है इंडियनाइजेशन ऑफ एजुकेशन वो तो अच्छा है, लेकिन उसके अलावा आपके जो एनालिसिस है वो आज का जो अभी हवा चल रही है सारा देश में, तो मैं मानता हूँ कि आप जैसा महानुभाव की जरूरत ज़्यादा है, क्योंकि लोगों के सामने जो एक्चुअल खड़ा जो आइडिया है, खड़ा विषय बताने का है, ये भाई ये चीज़ है और ये करना मांगता है, तो ये एनालिसिस जो आप करते हैं ऐसा हमने किसी के पास देखा है नहीं, तो मैं आपको मानता हूँ आप करो, लेकिन यहाँ भी अहमदाबाद में नहीं, आपकी ज़रूरत है और कुछ हमको कुछ सिखाओ कैसा करने का, हमारे पास बहुत अच्छा भी है, हमारे पास योगा वेरी गुड कंपनी अहमदाबाद वो लोग कर सकते हैं, लेकिन आप जैसा लीडर की ज़रूरत है ये आपके लिए मैं बोलता हूँ। थैंक यू। योगेंद्र भाई नो अने मुरली राघुवीर भाई नो स्वागत करे माटी थी की इस सभा के अध्यक्ष आदरणीय रघुवीर भाई चौधरी जी, माननीय प्रत्युष दिवतिया जी, मंदा बहन और यहाँ इस 19वें रामलाल पारिख जी की स्मृति व्याख्यान में आए हुए इस शहर के गुजरात के सभी गणमान्य नागरिकों, जब मैंने इस व्याख्यान में पहले आए हुए वक्ताओं की सूची देखी, वो सौभाग्य से बाद में देखी नहीं तो मैं डर के आता नहीं
सूची देखी तो मुझे लगा कि ये मेरा बहुत सौभाग्य है कि आपने मुझे इस सम्मान के लिए चुना। मेरे लिए सौभाग्य है कि यहाँ गुजरात में इस विषय पे बोलने का अवसर मिल रहा है। केवल स्वर्गीय प्रोफेसर रामलाल पारेख की वजह से ही नहीं, लेकिन बहुत कुछ है इस प्रदेश में जो इसे शिक्षा के नवाचार से जोड़ता है। गांधी जी की नई तालीम से इसे हम जोड़ते हैं, मेरे जैसे लोग गिजू भाई से भी जोड़ते हैं, और गणेश देवी भले ही गुजराती न हो लेकिन उनका कर्मक्षेत्र यहाँ रहा है। इन सब के काम से जोड़ के मैं इस प्रदेश को देखता हूँ। गुजरात विद्यापीठ से लेके IIM और NID तक जो संस्थान बने हैं, जैसा आपने जिक्र किया, उस सब की वजह से बहुत ज़रूरी है, बहुत महत्वपूर्ण है कि वो बात जिस पे मैं आज चर्चा करने जा रहा हूँ वो यहाँ कही जाए। और इससे सुंदर अवसर उसके लिए क्या मिल सकता था। मंदाबेन, बहुत बहुत धन्यवाद आपको इसके लिए। मेरी एक प्रिय पुस्तक है शिक्षा के प्रश्न पे, कृष्ण कुमार हैं शिक्षाविद, उन्होंने एक पुस्तक लिखी है पॉलिटिकल एजेंडा ऑफ एजुकेशन, जिसमें वो ब्रिटिश काल से लेके राष्ट्रीय आंदोलन तक शिक्षा के सवाल पे क्या सोचा गया और शिक्षा का एजेंडा इस देश का क्या बना, कैसे बना, उस पर विचार करते हैं। पुस्तक की शुरुआत वो एक चिड़ियाघर से करते हैं। पहला पंक्ति पुस्तक का इस पे है कि दिल्ली के चिड़ियाघर में मैं देखता हूँ बच्चे आते हैं, भालू पे, जानवरों पे पत्थर मारते हैं और उनके शिक्षक अनमयस्क खड़े देखते रहते हैं और वो कहते हैं कि अगर मुझसे पूछा जाए कि आज की हमारी शिक्षा व्यवस्था का दोष क्या है तो मैं कहूँगा ये दोष है, बच्चे भालू पे पत्थर मार रहे हैं, शिक्षक खड़े हुए देख रहे हैं। ये बात आज से 20 साल 25 साल पहले लिखी गई थी। आज देश का विकास हो गया है, अब हम पत्थर नहीं मार रहे, हम मार रहे हैं, जान से मार रहे हैं, और शिक्षक नहीं पूरा देश देख रहा है, हम मार रहे हैं और वीडियो बना रहे हैं, उसका वीडियो बना के देश के सामने प्रचारित कर रहे हैं। कल मैंने एक देखा वीडियो, किसी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कह रहे हैं बच्चों को, कुछ कोई कहे उसे मारो, वाइस चांसलर कह रहे हैं। इस देश की बड़ी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कहते हैं कि मैं यूनिवर्सिटी के अंदर टैंक रखूंगा। ये शिक्षा है। अगर मुझसे कोई पूछे कि हमारी शिक्षा व्यवस्था का क्या दोष है तो मैं कहूंगा ये जो भीड़ आज इस देश में हमने बनाई है, ये भीड़ के लोग अनपढ़ नहीं है, हर एक की जेब में डिग्री है, हर कोई हमारी शिक्षा व्यवस्था से होके निकला है। अगर मुझसे कोई पूछे कि हमारी शिक्षा व्यवस्था का क्या दोष है तो मैं कहूँगा ये दोष है, ये जो देश को भीड़ में हमने बनाया है, खाली डब्बों की भीड़, हर कोई शिक्षा व्यवस्था से निकला है, किसी किस्म का ज्ञान, किसी किस्म का आत्मज्ञान, किसी किस्म की रिफ्लेक्सिविटी किसी को छू नहीं गई है, खाली डब्बे हैं, बज रहे हैं जोर जोर से, जो जितना खाली है उतना जोर से बजता है, वो डब्बे बज रहे हैं, ये हमारी शिक्षा व्यवस्था का दोष है। और इसलिए मुझे लगा कि अगर सोचना चाहिए तो इस सवाल पर सोचना चाहिए, ऐसा क्यों। शिक्षा के भारतीयकरण के सवाल पर मैंने 4-5 साल पहले गंभीरता से सोचना शुरू किया, जब देश में अचानक कुछ संस्थाओं ने मांग की कि इस देश में शिक्षा का भारतीयकरण होना चाहिए। आई थिंक इट वॉज 2014-15। कुछ संस्थाएं आईं जिन्होंने कहा कि यह शिक्षा, विदेशी शिक्षा हमारे देश में पढ़ाई जा रही है, हमें इसका भारतीयकरण करना चाहिए।
मुझे रुचि हुई, मैंने उसको थोड़ा फॉलो किया। जो ये बात कहने वाले थे वो मेरे विचार के लोग नहीं थे, कोई बात नहीं, लेकिन प्रश्न ही मुझे रुचिकर लगा, मैंने इस प्रश्न को थोड़ा सा फॉलो किया। लेकिन जैसा अक्सर इस देश में होता है, कुछ नहीं हुआ। शिक्षा के भारतीयकरण करने की बात करने वालों ने दो चार बहुत सस्ती और निहायत घटिया किताबें बच्चों के ऊपर लाद दी। कोई एक किताब शायद गीता के बारे में थी, कोई एक किताब कुछ थी, दो चार ऐसी उलझलूल किताबें लिख के, उलझलूल इसलिए कि विषय उलझलूल थे, इसलिए कि पेडागॉजी के लिहाज से बहुत ही उलझलूल किताबें थी। ये जो हम सोचते हैं कि बच्चा कोई मटका है जिसके अंदर, खाली मटका है जिसके अंदर जाके हमें कुछ डालना है, इससे वाहियात पेडागॉजी कोई हो नहीं सकती। तो उस पेडागॉजी के लिहाज से कुछ किताबें लिख दी गईं बच्चों के ऊपर, कहीं सिलेबस में जो सरकार स्वीकार करने को तैयार थी, तो उसमें बच्चों के ऊपर जहाँ इतना बोझ लादा जाता है, जहाँ इतनी बेकार चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, दो बेकार चीज़ें और लाद दी गई बच्चों पे, तो शिक्षा का भारतीयकरण हो गया, सब कुछ प्रसन्न थे, उसके बाद देश में कुछ हुआ नहीं। बीच बीच में हम सुनते हैं कि ये जो नई किताबें आई हैं NCERT की, बड़ी ख़राब हैं, इन्हें बदलना चाहिए। चूँकि उनमें से कुछ किताबें मैंने लिखी थी, तो मैं 4 साल से देख रहा था कि अच्छा कौन सी किताबें बदलती हैं, कैसे बदलती हैं देखें। तो 5 साल हो गए, एक किताब नहीं बदली गई, एक भी किताब नहीं बदली गई। मैं किताबों के पक्ष में नहीं बोल रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि शिक्षा की भारतीयकरण की बहस चलाने वाले लोग कितने अगंभीर हैं। द शियर नॉन सीरियसनेस ऑफ द डिबेट ऑन इंडियनाइजेशन ऑफ एजुकेशन हैज स्ट्रक मी एज वन ऑफ द वीकेस्ट एस्पेक्ट्स ऑफ आवर पब्लिक कल्चर। आई मीन इवन द प्रोपोनेंट्स आर नॉट सीरियस। Those who go about every day saying constitution is foreign, education is foreign, we shall change it. I mean, they have no desire to change a thing so far. जाहिर है जब बहस चली तो इस देश के पढ़े लिखे अंग्रेजी बोलने वाले बड़े शहरों में रहने वाले लोगों ने कहा बकवास है, इससे कुछ नहीं होगा। सो उन्होंने इस बहस से एंगेज करने से ही इनकार कर दिया। एक दो TV चैनल ने इस पर थोड़ी सी चर्चा की, बहस वहीं खत्म होगी जैसा हिंदुस्तान में अक्सर होता है। मेरा आज प्रयास होगा कि इस माध्यम के, इस व्याख्यान के माध्यम से मैं इस प्रश्न को दोबारा जीवित करूं, क्योंकि यह गंभीर प्रश्न है। इसको उठाने वाले लोग गंभीर नहीं हैं, इसका मतलब यह नहीं कि प्रश्न गंभीर नहीं है, यह बहुत बड़ा और गंभीर प्रश्न है। और इसलिए जब मुझे मंदा बहन ने कहा, बाकी साथियों ने कहा, विद्यापीठ में आया तो मुझसे कहा गया कि मैं इस व्याख्यान के लिए तैयार करूं। सो इसलिए मुझे लगा कि हाँ ये मौका है। और एक सौभाग्य जो हुआ, मैंने तब कहा कि रामलाल जी ने जो कुछ लिखा है आप मुझे भेजिएगा इस प्रश्न पे। इस बहाने मुझे कुछ पढ़ने का मौका मिला, नहीं तो ना मुझे उनसे मिलने का सौभाग्य था, ना उनके लिखे को उस वक्त पढ़ने का सौभाग्य था, क्योंकि एजुकेशन में उस वक्त उन दिनों मेरा इतना इंटरेस्ट नहीं था उसके बारे में पढ़ने में। जब मैंने उनके लेख पढ़ने शुरू किए तो मुझे 4-5 थीम थे जो बार बार आए उनके लेखन में। पहला, इंटीग्रेशन, मन बुद्धि शरीर तीनों को इंटीग्रेट किया जाए, कॉग्निटिव डायमेंशन, मॉरल डायमेंशन एंड फिजिकल डायमेंशन, तीनों को एक साथ लाया जाए, इसके जरिए शिक्षा हो। दूसरा पक्ष जो सामुदायिक शिक्षा का था, जिसे एक्सटेंशन का उन्होंने नाम देके उसको UGC और सब में लाने की कोशिश की। बार बार शिक्षा केवल यूनिवर्सिटी विद्यालय के परिसर के भीतर ना रहे, उसके बाहर जो समाज है उससे जुड़े, ये आग्रह बार बार उनके लेखन में आता है। भाषा, हमारी भाषाओं में अध्ययन हो, अध्यापन हो, शिक्षण हो, ये आता है। और वोकेशनल एजुकेशन, वोकेशनल का मतलब ये नहीं कि कोई अलग से आप बच्चों के लिए स्ट्रीम खोल दो, लेकिन सामान्य विद्यालय में, सामान्य महाविद्यालय में सब चीज़ों के साथ साथ उनको काम की शिक्षा, शारीरिक श्रम और उसके माध्यम से शिक्षा दी जाए। तो एक मायने में प्रोफेसर रामलाल पारिख ने गांधी जी की जो नई तालीम है
उसको एक नए युग में उसका नवीनीकरण किया, उसको एक नई भाषा में ढाला, उसको नए संदर्भ में ढाला। उनके लेख पढ़ते पढ़ते गांधी जी की एक कोटेशन जो बार बार हम पढ़ते हैं वो पढ़ी, लेकिन उसमें एक लाइन है जो हम अक्सर मिस कर जाते हैं, मैं भी मिस कर गया था, तो वहां से मैं अपनी बात शुरू करता हूं। गांधी जी की बहुत फेमस कोटेशन है, आई डू नॉट वॉन्ट माई हाउस टू बी walled on all sides and my windows to be stuffed. I want, sabse zyada quote jo hota hai sentence wo ye hai, I want cultures of all lands to be blown about my house as freely as possible, but I refuse to be blown off my feet by any. Aam taur pe hum is quotation ko yahan khatam kar lete hain. Mera dhyan isse agli pankti pe gaya. I refuse to live in other people's houses as an interloper, a beggar or a slave. Gandhi ji itni kadi bhasha kai baar istemal kar sakte the. Wo yaad dilate hain ki sanyamit hone ke liye aapko madhyam margi hone ki zarurat nahi hai. Sach kai baar extreme pe hota hai aur use usi bhasha mein bolna chahiye. Just look at it. I refuse to live in other people's houses as an interloper, a beggar or a slave. बहुत ध्यान से चुने हुए शब्द हैं तीनों, और मुझे महसूस होता है जिस घर को, जिस इमारत को हम इस देश की शिक्षा व्यवस्था कहते हैं, ये ठीक वही घर है जिसमें गांधी जी नहीं रहना चाहते थे। ये जो मकान है, भारत की शिक्षा व्यवस्था जिसे आज कहते हैं, जिसमें आज कोई 600-700 यूनिवर्सिटीज़ हो गई हैं, लाखों विद्यालय हैं, पूरा बड़ा विशाल तंत्र है, ये एक वही इमारत है जिसके लिए गांधी जी ने कहा था, आई डू नॉट वॉन्ट टू लिव इन समवन एल्सेस हाउस। और हम सब उस तंत्र में रहने वाले लोग ठीक वही हैं जो गांधी जी ने कहा था, स्लेव्स, बेगर्स, इंटरलोपर्स, गुलाम, भिखारी और घुसपैठिए। मैं देखता रहा, सोचता रहा, बहुत सोचता रहा इन तीन शब्दों पे, और मुझे बाद में मौका मिलता अपना लेखा इस आज के व्याख्यान का शीर्षक बदलने का, तो मैं शायद यही उसका शीर्षक रखता, स्लेव्स, बेगर्स एंड इंटरलोपर्स। यू नो, दिस इज व्हाट आवर एजुकेशन सिस्टम इज ऑल अबाउट। स्लेव्स, चूंकि हम सोच नहीं सकते कि यूरोप अमेरिका में जो शिक्षा व्यवस्था आई उसके अलावा कुछ और, उसकी नकल के अलावा कुछ भी संभव है, सिर्फ शिक्षा व्यवस्था में नहीं, हम अर्थशास्त्र में भी नहीं सोच सकते, हम कृषि में भी नहीं सोच सकते, अंतिम तर्क हमारे सबसे बड़े से बड़े अर्थशास्त्री का होता है, लेकिन यूरोप में तो ऐसा ही हुआ था, ये अंतिम तर्क है, इससे बाद आप तर्क नहीं कर सकते। स्लेव्स, दिमाग की गुलामी दुनिया की सबसे बड़ी गुलामी है, शरीर की गुलामी तो छोटी बात होती है। बेगर्स, दिन रात हम कटोरा लिए खड़े रहते हैं, अब वहां से क्या बरसेगा। और तो और, पश्चिम की आलोचना कब करनी चाहिए और कैसी करनी चाहिए वो भी हमें अमेरिका की यूनिवर्सिटी बताती है। पोस्ट कॉलोनियलिज्म भी हम वहां से सीखते हैं, भारत से नहीं आता वो भी। इंटरलोपर्स, घुस बैठिए, साहब लोग कमरे में बात कर रहे हैं, कहीं खिड़की से, रोशनदान से हम भी अपनी एक आवाज उसमें घुसा दें, हमारे बड़े से बड़े इंटेलेक्चुअल की यही एक अंतिम कामना होती है कि उस चर्चा में मेरा भी एक सेंटेंस कहीं आ जाए, मैं घुसपैठिया बन जाऊं उस चर्चा के अंदर। हमारा ज्ञान का तंत्र इन तीन शब्दों में समाया हुआ है, और इससे हम कैसे मुक्त हों इस पे चर्चा होनी जरूरी है, क्योंकि हमारे देश में शिक्षा और शिक्षा व्यवस्था पे चर्चा केवल इस बात पे सिमट जाती है कितने स्कूल हों, कितना एनरोलमेंट हो, कितनी यूनिवर्सिटीज़ बने, यूनिवर्सिटी को कितना फंड मिले और उस फंड का बंटवारा कैसे हो, बच्चों को स्कूलों में प्रवेश कैसे मिले। इतनी सब चर्चा करते करते हम थक जाते हैं, और शिक्षा में पढ़ाना क्या चाहिए इसके लिए हमारे पास समय नहीं बचता, तब तक हमारा समय समाप्त हो चुका होता है, देश आगे बढ़ जाता है।
लेकिन आज जरूरत है इस सवाल पे सोचने की, व्हाट इज वर्थ टीचिंग, व्हाट शुड बी द कंटेंट ऑफ एजुकेशन, व्हाट शुड बी द पेडागॉजी ऑफ एजुकेशन, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन। इन सवालों पे आज इस देश में 100 साल पहले चर्चा होती थी, आज हमें लगता है चर्चा की जरूरत नहीं। इसलिए नहीं कि हमने इन सवालों को सुलझा लिया है, बल्कि इसलिए कि इन सवालों को बाईपास कर दिया है आपने। इसलिए शिक्षा का भारतीयकरण मेरे लिए एक बहाना है इन सवालों पे चर्चा को दोबारा खोलने का। शिक्षा के भारतीयकरण के दो अर्थ हो सकते हैं, एक बहुत स्थूल जिससे हमें बचना चाहिए, एक बहुत गहरा जो हमें अपनाना चाहिए। बचना किससे चाहिए? जिस अर्थ में 4 साल पहले इस देश में शिक्षा के भारतीयकरण की बात हुई, उससे तो भगवान बचाए। क्या था वो शिक्षा का भारतीयकरण? दो अर्थ में होता है। एक तो ये कि शिक्षा का भारतीयकरण होना चाहिए क्योंकि हम जगत गुरु हैं, हमने पूरी दुनिया को शिक्षा सिखाई है। मैं 2-3 चीज़ें कहता हूँ भाई। एक तो किसी भी शिक्षित व्यक्ति को शोभा नहीं देता कि वो कहे कि मैंने सारी दुनिया को सिखाया है, ये आपके अशिक्षित होने की निशानी है अगर आप ऐसा कहते हैं। कम से कम ये बात तो जगत पे छोड़ दीजिए, मैं जगत गुरु हूँ, ये कहने का सौभाग्य दूसरों को दीजिए ना, खुद आप अपने ऊपर क्यों ले रहे हैं। दूसरा, ये आप ठंडे दिमाग से सचमुच कह सकते हैं कि इस दुनिया को, सारी दुनिया को केवल और केवल भारत का ज्ञान लेना चाहिए? कितनी फुहड़ता है ये सोचने में। दूसरा एक अर्थ हो सकता है कि चलिए हम जगत गुरु नहीं हैं, लेकिन शिक्षा का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, हर दुनिया में, दुनिया के हर देश में शिक्षा का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए। ये भी बहुत फूहड़ बात है। इस देश के राष्ट्रीय आंदोलन ने कभी नहीं कहा था कि शिक्षा का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए। गांधी जी ने शिक्षा पे बहुत कहा, कभी नहीं कहा कि शिक्षा को राष्ट्र की चार दीवारी में कैद करना चाहिए। टैगोर ने कभी नहीं कहा। लाला लाजपत राय ने नेशनल एजुकेशन पे किताब लिखी, मुझे लगा शायद लाला जी ने जरूर ये बात कही होगी। लाला लाजपत राय जॉन ड्यू से सीख रहे हैं, वो राष्ट्रीयकरण की बात नहीं कर रहे। शिक्षा और ज्ञान को राजनीतिक बाउंड्री से बांधने की कोशिश करना, इससे ज़्यादा फूहड़ बात दुनिया में कोई हो नहीं सकती। और अगर शिक्षा को हम राष्ट्रीय, ज्ञान और शिक्षा को हम राष्ट्र की चार दीवारी से बांधना चाहते हैं, तो अपने ज्ञान को लिखने के लिए जिस कागज़ का हम प्रयोग करते हैं, वो कागज़ हमारे पास नहीं होगा। दुनिया के पास जीरो नहीं होगी, हमारे पास कागज़ नहीं होगा, है ना। हम क्या ऐसी दुनिया में जीना चाहते हैं? तो ये तो दो बहुत ही फूहड़ किस्म के अर्थ हैं। दीज आर एब्सोल्युटली वल्गर वेज ऑफ लुकिंग एट, वल्गर शैलो वेज ऑफ लुकिंग एट इंडियनाइजेशन ऑफ एजुकेशन। बट देर इज़ अ डीपर वे ऑफ थिंकिंग अबाउट इंडियनाइजेशन ऑफ एजुकेशन। दैट्स वॉट आई विश टू ड्रॉ योर अटेंशन टू। That's what we need to go towards. भारतीयकरण का एक सूक्ष्म और गहरा अर्थ है। सूक्ष्म और गहरा अर्थ दो मायने में है। एक ये कि पूरी दुनिया में ज्ञान क्या है, उसमें पूरी दुनिया ने कंट्रीब्यूट किया है। पूरी दुनिया ने किया है, हमने भी कुछ किया है, अंशदान हमारा भी है। और ये जो पिछले 200-300 साल की परंपरा है कि दुनिया के एक छोटे से टुकड़े, यूरोप अंततः एक छोटा सा टुकड़ा है, और पिछले 1.5-2 साल से पूरी दुनिया को, जिसको कहते हैं ना टेल वैगिंग द डॉग, जो पूंछ है पूरे कुत्ते को हिला रही है, कुत्ता पूंछ को नहीं हिला रहा, पिछले 250 साल से पूंछ कुत्ते को हिला रही है ना, ये दुनिया का एक छोटा सा टुकड़ा है जो कह रहा है कि जो कुछ मैंने पिछले 300-400 साल में हासिल किया, पूरी दुनिया को उस रंग में रंग दो। उसे बदलने के लिए दुनिया में जिन जगह पे प्रयास हुए, भारत उनमें से एक जगह थी। भारत हुआ, साउथ अफ्रीका हुआ, यहाँ बहुत गंभीर डीकॉलोनाइजेशन की कोशिश हुई ज्ञान के। भारत महत्वपूर्ण इसलिए नहीं है कि हम कोई जगत गुरु हैं, बल्कि इसलिए कि ज्ञान के औपनिवेशीकरण को रोकने की कोशिश दुनिया के जिन चंद हिस्सों में गंभीर रूप से हुई, संयोगवश हम उनमें से एक हिस्से में रहते हैं। इस लिहाज से भारतीयकरण एक गंभीर मुद्दा है। और दूसरा, शिक्षा को राष्ट्रीय बाउंड्री में बांधने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए, लेकिन शिक्षा हमेशा स्थानीय संदर्भ से जुड़ी होनी चाहिए। वो शिक्षा
जो आपको अमूर्त किस्म की शिक्षा देती है वो शिक्षा नहीं है, उससे कोई सीखता नहीं है। और दुनिया में जितना भी अमूर्त ज्ञान बांटा जाता है, कम से कम सोशल साइंस के बारे में मैं कह सकता हूँ जिसे थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ, दुनिया में जितने भी अमूर्त सिद्धांत एब्स्ट्रैक्ट प्रिंसिपल सिखाए जाते हैं उन सब के ब्रैकेट में यूरोप लिखा होता है। क्योंकि ये जो यूनिवर्सल प्रिटेंड करता है अपने आप को यूनिवर्सल नहीं है, वो यूरोप का एक्सटेंशन है। और इसलिए ब्रैकेट में लिखे हुए यूरोप को अगर आपको मिटाना है तो दुनिया में ज्ञान हमेशा जो आंख के सामने समस्या है उसको सुलझाने से ज्ञान बढ़ता है। और ये जो हिंदुस्तान का बुद्धिजीवी सोचता है कि वो पता नहीं कहाँ किसी अमूर्त दुनिया में है, सोसाइटी स्टेट ह्यूमन बींग्स पे रिफ्लेक्ट कर रहा है, उसे जानने की ज़रूरत है कि यूरोप की जो मॉडर्निटी थी वो किसी अमूर्त चिंतन का परिणाम नहीं थी। यूरोप की मॉडर्निटी अपने समय, उस समय के यूरोप की जो अभूतपूर्व स्थिति थी उसकी कुछ बिल्कुल अभूतपूर्व समस्याओं को सुलझाने की कोशिश थी। उससे वो जो पैदा हुआ उसे हम आज मॉडर्निटी के रूप में जानते हैं। ये मॉडर्निटी ना तो नकल से बनती है, ना दुनिया की किसी अमूर्त चीज़ों को पकड़ने से बनती है, ये किसी मूर्त हमारी आँख के सामने जो गंभीर चीज़ है उसको देखने और उसके नए समाधान करने से बनती है। इसलिए ज्ञान और शिक्षा को हमेशा स्थानीयता में रहना पड़ेगा। सो द सेकेंड मीनिंग ऑफ इंडियनाइजेशन वुड बी दैट नॉलेज हैज़ टू बी नॉलेज, नॉलेज एक्विजिशन एंड एजुकेशन हैज़ टू बी डीपली एंकर्ड इन द लोकल इन रियल कॉन्टेक्स्ट। नॉलेज एंड एजुकेशन हैज़ टू बी कॉन्टेक्स्ट बाउंड एंड इट इज़ ओनली वेन यू डीपली रिफ्लेक्ट ऑन समथिंग विच इज़ कॉन्टेक्स्चुअल विच इज़ हियर एंड नाउ दैट यू कम अप विद सम एब्स्ट्रैक्ट प्रिंसिपल्स। इट इज़ फ्रॉम बॉटम अपवर्ड्स, इट्स नेवर टॉप डाउन। इन दो अर्थों में भारतीयकरण की जरूरत है, बेहद जरूरत है। सो बाकी समय में मैं इसके चार पक्ष पे ध्यान दूंगा। जब हम भारतीयकरण की बात करते हैं तो भारतीयकरण का मतलब क्या, शिक्षा के चार पक्ष हैं जिस पे ध्यान देने की जरूरत है और उस पे एक एक करके मैं अपनी बात रखूंगा कि इसका भारतीयकरण कैसे हो सकता है, क्या करना चाहिए और भारतीयकरण का मतलब क्या होगा। पहला, हमारी संस्थागत तंत्र, शिक्षा का जो इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है जिस पे आमतौर पे बात होती रहती है देश में वो। दूसरा, शिक्षण पद्धति, पेडागॉजी, कॉग्निटिव साइकोलॉजी, कैसे पढ़ाएं, मेथड। तीसरा, विषय वस्तु, करिकुला, बच्चे को पढ़ाना क्या चाहिए, क्या विषय पढ़ें, कैसे पढ़ें। और चौथा, उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव, एम्स ऑफ एजुकेशन। इन चारों विषयों पे दो दो मिनट हम सोचेंगे कि भारतीयकरण का मतलब क्या होना चाहिए, भारतीयकरण हो तो कैसे इस देश की शिक्षा व्यवस्था बदलेगी। पहला, जैसे मैंने कहा, सबसे सरल और परिचित विषय है संस्थागत तंत्र का, जिस पे आमतौर पे इस देश में बात होती रहती है। मैंने पहले भी कहा शिक्षा की बात का मतलब है कितने स्कूल बने, कितने बच्चे जाएं, एनरोलमेंट रेशो क्या है, कॉलेज को पैसा कितना मिले, 6% जीडीपी का दिया जाए नहीं दिया जाए इत्यादि। शिक्षा की बहस आमतौर पे इस दीवार के अंदर ही होती है। ये सब शिक्षा के तंत्र का हिस्सा है, ये महत्वपूर्ण है क्योंकि, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है। इसलिए मैंने कहा सबसे पहले इसे निपटा दें, इस चर्चा को, यहाँ भारतीयकरण का मतलब क्या होगा। आज हमारा पूरा शिक्षा का जो तंत्र है नीचे से ऊपर तक वो किसी और संदर्भ में बने हुए तंत्र की नकल करने की अधूरी और फूहड़ कोशिश है। मॉन्टेसरी से लेके रिसर्च यूनिवर्सिटी तक, मॉन्टेसरी जो कि यूरोप में शुरू हुई थी और रिसर्च यूनिवर्सिटी जो कि आज का अमेरिकन मॉडल है, नीचे से ऊपर तक यूरोप नॉर्थ अमेरिका में शिक्षा का एक तंत्र विकसित हुआ है और ले दे के हमें लगता है कि हमें उस तंत्र की नकल करने की जरूरत है। सीखना चाहिए, शिक्षा का मतलब है सीखना, सीखने का मतलब है अपने से बाहर किसी और से सीखना, तो सीखना जरूरी है। कोई तंत्र, कोई व्यवस्था, कोई विचार हमारे देश से, मुझसे बाहर पैदा हुआ
इसलिए मैं नहीं सीखूंगा, इसका मतलब मैं शिक्षा नहीं चाहता। लेकिन आंख मूंद के नकल करना जो हमारे यहाँ हो रहा है, उसने जो विकृति पैदा की है कि हमने एक ऐसा तंत्र बनाया है जो ना हमारी ज़रूरत के हिसाब से है, ना हमारी हमारी संसाधन के हिसाब से है, और अंततः हम वही करते हैं जो बहुत ही स्टैंडर्ड भारतीय फॉर्मूला है कि हम कोई बहुत सुंदर सा विचार लाते हैं, कहते हैं कि हाँ पूरे देश में तो नहीं हो सकता, अभी नहीं हो सकता, एक मैं मॉडल बना देता हूँ, फिर उसके बाद हम कहते हैं एक नहीं इसको चार कर दीजिए, ज़रूरत 400,000 की है, लेकिन हम एक दो, और फिर इस देश के बड़े बड़े लोगों के बड़े बड़े घरों के बच्चे सब उस एक या दो में एडजस्ट हो जाते हैं, उसके बाद हम कहते हैं हाँ कोशिश तो करेंगे, बाकी देखिए होगा, धीरे धीरे होगा ना, एकदम कैसे कर सकते हैं। ये बात IIT पे लागू होती है, ये बात IIMs पे लागू होती है, ये बात हमारी JNU पे लागू होती है। आइलैंड मेंटेलिटी है हमारी, हम बस इस देश में कुछ टापू बनाना चाहते हैं, वो टापू जिसे विदेशी देख के आएँ, देखें और कहें आहा क्या बात है। दिल्ली में आप चाणक्यपुरी में घूम लीजिए, आपको कुछ क्षण के लिए आभास हो सकता है कि आप यूरोप के किसी जगह पर घूम रहे हैं। चंडीगढ़ शहर के कुछ हिस्सों में आप घूम लीजिए, आपको लगेगा कि ली कार्बुजिए ने अपनी पसंद का शहर बना ही डाला। और उसके बाद चंडीगढ़ शहर के बाहर क्या है, दिल्ली की बस्तियों में लोग कैसे बसते हैं, इसकी चिंता कुछ क्षण के लिए आपके मन से उतर जाती है। ये हमारा समाधान है, हम आइलैंड्स बनाते हैं, उसके बाद भूल जाते हैं। यही हमने किया है प्राइमरी एजुकेशन से लेके ऊपर तक। तो इस व्यवस्था की जो जो विकृति है, मैं उसके बारे में नहीं कहूँगा, मैं केवल एक बात कहना चाहता हूँ। आज का हमारी जो पूरी शिक्षा व्यवस्था है नीचे से ऊपर तक, वो एक काम कर रही है, उसका एक प्रिंसिपल फंक्शन है, और वो प्रिंसिपल फंक्शन जो है, यू नो व्हाट आर एजुकेशन सिस्टम करेंटली डिलीवर्स इज द फॉलोइंग। दिस इज द प्रिंसिपल मैकेनिज्म थ्रू विच इनइक्वालिटीज आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन जेनरेशन टू द अदर मोस्ट सक्सेसफुली इन द मोस्ट इफेक्टिव वे। मोटी भाषा में कहूं तो बड़े बाप का बेटा भी बड़ा ही बना रहेगा और छोटे घर का बच्चा किसी छोटी सी जगह पे लगेगा। ये सुनिश्चित करने के लिए डेमोक्रेसी में, देखिए तो कितनी अद्भुत बात है, कितना मुश्किल काम रहा होगा कि एक डेमोक्रेसी है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज भी देनी है, लेकिन ये ध्यान रखना कि बड़े बाप का बेटा अंत में बड़ा ही रहना चाहिए, है ना। और हमारी शिक्षा व्यवस्था इस अद्भुत और कितने कठिन काम को किस खूबसूरती से कर देती है। लोकतंत्र भी है, सब दरवाजे संस्थाओं के खुले भी हैं, आप कहीं भी जा सकते हैं, और अंततः IAS ऑफिसर का बेटा IAS नहीं तो उससे दो कदम ऊपर ही जाता है, और मेरे गांव की दलित बेटी जो है वो अंततः लगभग वहीं के वहीं रह जाती है, पूरी लोकतांत्रिक खुली व्यवस्था के बाद। दिस इज द प्रिंसिपल फंक्शन बीइंग परफॉर्म्ड बाय आवर एजुकेशन सिस्टम टुडे। लिख देते हैं बड़ी सुंदर सुंदर, क्या वो तमसो मा ज्योतिर्मय, ऐसी सुंदर सुंदर बातें सब जगह लिखी होती हैं, लेकिन इस तमाम शिक्षा व्यवस्था का ज्ञान से कोई संबंध नहीं है ना। इसलिए पहली बात जो करने की जरूरत है वो ये कि इसमें एक सबको शिक्षा, समान शिक्षा, सुलभ शिक्षा, ये तो करना होगा, इसके बिना कोई मतलब नहीं है, नहीं तो ये सिर्फ लोगों को रोजगार तक पहुंचाने की सीढ़ी है, और वो सीढ़ी जिसमें अदृश्य बंद दरवाजे हैं ना। हमारे साथी सतीश देशपांडे जो इस प्रश्न पे बहुत सुंदर लिखते रहे हैं, वो कहते हैं कि हम ड्रॉप आउट की बात करते हैं, वो कहते हैं ड्रॉप आउट कितना भद्दा शब्द है, जैसे कोई बस चल रही थी और मेरे को अच्छी नहीं लगी, मैं उससे उतर गया, ड्रॉप आउट नहीं होता। उन्होंने कहा एडुसाइड होती है हमारी शिक्षा व्यवस्था में, ये हत्या हो रही है, उन बच्चों को बस से पकड़ पकड़ के बाहर फेंका जा रहा है, कोई बच्चा बस से उतर नहीं रहा है। देयर इज नो ड्रॉप आउट इन इंडियन एजुकेशन, इट इज एडुसाइड एट एवरी स्टेज ऑफ आवर एजुकेशन।